हाय फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल। सो फ्रेंड्स, आज का जो वीडियो लेके आई हूँ किचन की निकनैक चीज़ें लेके, जो छोटी छोटी चीज़ें होती है ज़रूरतमंद किचन की निकनैक चीज़ें हैं। ये कुछ वीडियो लेके आई हूँ। ये वाला लाइक शेयर कमेंट कीजिए, मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। सो चलिए अभी दिखाती हूँ। कुछ ऑनलाइन से परचेज़ किया, कुछ नॉर्मल शॉप से। ये पहले दिखा रही हूँ जो ये है, देखिए ये है एक फ्राई पैन जो कैट के फेस की शेप में, ये मेरे बेटे के लिए है। ये फ्राई पैन, इसमें आप ऑमलेट कीजिए, इस कैट के शेप में आएगी। बच्चे के लिए बहुत अच्छी होती है खाने के लिए। और ये है अंडे को तोड़ के, जो अंडे की सफ़ेद और येलो कलर का जो है, दोनों डिवाइड करने के लिए ये स्पून है। और ये ऑनलाइन से परचेज़ किया, ये भी ऑनलाइन से परचेज़ किया है। ये है स्पून रखने की एक मैट, ये सिलिकॉन का है। देखिए ये ऑरेंज कलर में है, सिलिकॉन का। और यहाँ देखिए स्टेनलेस स्टील का है। ये बटर रैक, इसमें बटर रखते हैं। ये न्यू मार्केट से मैंने परचेज़ की है। ये वाला मुझे काफ़ी पसंद है शेप में। अब ये देखिए, ये घी रखने की एक कैन है, हंडी शेप में, स्टेनलेस स्टील का है ये। और वो पैन जो दिखा है वो नॉन स्टिक का है। ये है आइसक्रीम स्कूप, आप देख सकते हो, ये भी स्टेनलेस स्टील का है। ऐसे उठाते हैं। और उसके बाद इधर आइए, ये है मेजरमेंट कप। ये कप और स्पून दोनों मिला के 9 पीस का है ये भी मैंने न्यू मार्केट से परचेज़ की है। यहाँ पे लिखा हुआ है कौन सा क्या स्पून, मेजरमेंट का बहुत ज़रूरतमंद चीज़ें है किचन का। ये देखिए, ये है कोकोनट क्रश करने के लिए, जो हाथ से करते हैं, उसके अलावा इससे कीजिए। ये है नारियल कुराते हैं वो वाला। उसके बाद देख सकते, यहाँ देखिए ब्लेड है, बहुत ही शार्प है, ये काफ़ी अच्छा है, यूज़फुल चीज़ है ये। अब उसके बाद ये देखिए सिलिकॉन का है, जो अपने किचन का जो टैप है उसके अंदर अगर ज़्यादा पानी आए तो ये लगाने से पानी कंट्रोल कर सकते हो आप भीगेंगे भी नहीं, इधर उधर पानी भी नहीं गिरेगा। ये है। सो ये ओवरऑल छोटी छोटी चीज़ों से किचन की ज़रूरतमंद पूरी होती है, इसलिए ये वीडियो किया मैंने। लाइक शेयर कमेंट कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। फिर और एक वीडियो लेके आऊँगी। टाटा। मेरी वीडियो देखने के लिए थैंक यू सो मच। टाटा, बाय बाय।